दो। कुरान और अहादीस को दिल की नजर से पढ़, कुरान और अहादीस को दिल की नजर से पढ़। उलमा के फज़ाइल हो तो उलमा का साथ दो, जब सामने बातिल हो तो उलमा का साथ दो, उलमा का साथ दो। मुकाबिल हो तो उलमा का साथ दो, जब सामने बातिल हो तो उलमा का साथ दो, उलमा का साथ दो। उम्मत की